रूड है, पर सच्चाई कुछ। पता है सबसे ज्यादा गलत समझे जाने वाले लोग कौन होते हैं? वो जो गुस्से वाले होते हैं। लोग कहते हैं जे वक्त कदे मिलिया तेनू दर्द सुन। दूर की ये हदीस कोई नहीं सुनाएगा आपको। अबू धाबी के बराख न्यूक्लियर प्लांट के पास एक ड्रोन स्ट्राइक हुआ और एक्सटर्नल इलेक्ट्रिकल जनरेटर में आग लगी। अब सोशल मीडिया पे रूमर्स की बारिश हो गई है। लोगों ने कहने लगे कि न्यूक्लियर मेल्टडाउन हो गया है, रेडिएशन लीक हो गया है, इमरजेंसी इवैक्यूएशन सिचुएशन है। लेकिन सच क्या है? सच ये है, यूएई के अथॉरिटीज ने तुरंत रिस्पॉन्स किया। कोई इंजरी नहीं है, कोई रेडिएशन लीक नहीं हुआ है, प्लांट पूरी तरीके से सेफ है। और यूएई के फेडरल पता है सबसे ज्यादा गलत समझे जाने वाले लोग कौन होते हैं? वो जो गुस्से वाले होते हैं। लोग कहते हैं एटीट्यूड है। जे वक्त कदे मिलिया तेनू दर्द सुना दूंगा, तेनू दर्द सुना दूंगा।